दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी घरेलू चीज़ों के बारे में बताएंगे जिनसे आप अपने जुकाम खांसी और कफ से 5 मिनट में आराम पा सकते हैं। दोस्तों, खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन के या ठंड के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास नहीं जाते। हमारी ही किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर हो जाती हैं। दोस्तों, गर्म पानी, जितना हो सके गर्म पानी पिएं। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप जल्दी ही सुधार महसूस करेंगे। हल्दी वाला दूध, बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज़ हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेज़ी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ मौजूद रहती हैं जो कि इन्फेक्शन से लड़ती हैं। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती हैं। गर्म पानी और नमक के गरारे, गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी में भी आराम मिलता है। यह भी काफ़ी पुराना नुस्खा है। शहद और ब्रांडी, ब्रांडी तो पहले ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से जुकाम पर काफ़ी असर जल्दी ही होगा। मसाले वाली चाय, अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। आंवला, आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफ़ा करते हैं। अदरक, तुलसी, अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। अलसी, अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और इसका सेवन करें। जुकाम और खांसी से आराम मिलेगा। अदरक और नमक, अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। लहसुन, लहसुन को घी में भून लें और गर्म गर्म ही खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। गेहूं की भूसी, जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बना लें। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए ही रहते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ़ से जल्दी ही छुटकारा मिलेगा। अनार का रस, अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पीपली का पाउडर डालने से खांसी को आराम मिलता है। काली मिर्च, अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। जल्दी ही आराम अवश्य मिलेगा। गर्म पदार्थों का सेवन, सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि से परहेज़ करें। गाजर का जूस, सुनने में अटपटा लग सकता है लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, लेकिन बर्फ़ के साथ इनका सेवन न करें। दोस्तों, आज की वीडियो में हमने आपको बताया है कि किस तरीके से आप अपने जुकाम, खांसी और कफ से 5 मिनट में आराम पा सकते हैं। तो दोस्तों, चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें और रेड बटन को जल्दी से दबा दें और लाइक के बटन को क्लिक करें और एक प्यारा सा कमेंट लिख दें और हमारी वीडियो को जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।